सर यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, कोई सुनने वाला नहीं है। सुबह 5 बजे से 112 पे फ़ोन किया जा रहा है, अभी तक जो है किसी तरह का कोई रेस्क्यू ऑपरेशन चालू नहीं हुआ है। सिर्फ और सिर्फ दिखाने के लिए एक पीसीआर आके खड़ी हुई है। इसके अलावा इस बस में मेरे 2 पैसेंजर हैं, जिसमें एक जो है न्यूरो का पेशेंट है, जिसका 11 बजे अपोलो हॉस्पिटल में अपॉइंटमेंट लिया हुआ है। इसके बावजूद, कहने के बावजूद भी कोई भी जो है रेस्क्यू के लिए नहीं आ रहा, ना फायर ब्रिगेड, ना पुलिस, ना कोई और डिजास्टर मैनेजमेंट से आ रहा है। ये बहुत ही शर्मनाक और दुखद घटना है कि दिल्ली जैसे शहर में, और जो अपने आप को वर्ल्ड क्लास सिटी बताती है, उसके अंदर एक बस 2 घंटे से फंसी हुई और पैसेंजर को मरने के लिए छोड़ दिया गया।